असला मैं हूं सैयद सैदी आप देख रहे हैं मेरे साथ आज तक चलते हैं सबसे बड़ी और खास खबरों के लिए राष्ट्रवादी कांग्रेस शरद चंद्र जी पवार इनके पक्ष की जानी से शिवराज्य यात्रा निकाली गई है जिसमें 17 अगस्त 2024 को परभणनी जिले के जिंतुर तालुके में शिवराज्य यात्रा का यहां पर आगमन हुआ और इस यात्रा के आगमन में ही जिस तरह से यहाँ पर राष्ट्रवादी कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल उसी के साथ में खासर फौजे तहसीन खान साथ ही खासदार अमोल कोल इसी के साथ में आमदार राजेश दादा युवक प्रदेश अध्यक्ष सुरेश गौहा महबूब शेख माजी आमदार विजय गौहा इसी के साथ में भीमराव जी हत्ती अम्बेरे सोनाली देशमुख पंडरीनाथ कामड़े किरण सोन टके इन तमाम लोगों की यहाँ पर मौजूदगी थी जिस तरह से यहाँ पर बड़ी तादाद में यहाँ पर लोग मौजूद थे यहाँ पर प्रेक्षताई भामे इन्होंने किस तरह की प्रतिक्रिया दी है विशेष प्रेक्षताई भामरे इन्होंने विधानसभा मतदार संघ के माजी आमदार राव जी भामे इन्होंने 2014 से 2019 तक जब आमदार थे तब उन्होंने किस तरह के काम किए हैं वो काम भी यहाँ पर गिनाए हैं और 2019 से 2024 तक ये पिछले पांच साल में किस तरह के प्रॉब्लम यहाँ पर आमदार माजी आमदार विजय राव जी, जी भामे ये पद पर नहीं होने की वजह से यहाँ के मतदाताओं को किस तरह की परेशानी का सामना करना पड़ा यही बात इन्होंने बताई है जिसको लेकर आने वाले 2024 में सेलू जिंतूर विधानसभा मतदार संघ के जो इलेक्शन है इसमें विजय राव जी भामे इन्हें क्यों विजय करना बहुत जरूरी है यहाँ पर भारी अक्सरियत से इन्हें मतदान करके कामयाब करना क्यों जरूरी है ये भी प्रेक्षता भामे इन्होंने अपने भाषण में बताया है आइए जानते हैं y ये न्यूज कवर किया हमारे परबी आज तक के कार्यकारी संपादक बाबर सैद्दी ट्वेंटी फोर बाय सेवन माजा महाराष्ट्र के कार्यकारी संपादक सत्तार खान पठान दि टुडे के कार्यकारी संपादक सलीम खान पर कार्यकारी संपादक सैयद अयान परमि आज तक के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ सोहेल तांबोली ट्वेंटी फोर बाय सेवन माजा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ फेरोज खान पठान परभनी आज तक के जिला प्रतिनिधि सैयद मोबिन सैयद इसमाइल परमी आज तक के परभनी शहर प्रतिनिधि शेख सद्दाम शेख निजाम

ये परवनी शहर का इफ्तार पार्क और इफ्तार कॉलोनी का एक रास्ता है जो धार रोड से होता हुआ ये सीमेंट का रास्ता आप मेरे पीछे देख रहे हैं जो इफ्तार कॉलोनी को जा रहा है इसका लाइन कंस्ट्रक्शन की जानब से ये सर्विस दी जा रही है और एन ए कलेक्टर लेआउट जो यहाँ पर प्लॉटिंग निकाली गई है स्काई लाइन कंस्ट्रक्शन की जानब से ये सुविधा परभनी शहर के धार रोड से होते हुए इफ्तार कॉलोनी में और इफ्तार पार्क में डायरेक्ट ये सीमेंट रास्ता दिया गया है और ये रास्ता पूरी तरह से उस कॉलोनी को जोड़ने के लिए दिया गया है हम आपको पूरा रास्ते का लोकेशन देते हैं कि किस तरह से धार रोड से होता हुआ ये इफ्तार कॉलोनी और इफ्तार पार्क को यह रोड रास्ता सीमित रास्ता अटैच हो रहा है ये सर्विस सिर्फ इफ्तार कॉलोनी के वासियों के लिए ही स्पेशली दी गई है परवनी शहर के धार रोड से होता हुआ जो सीमट रोड है ये सीम रोड इसका लाइन कंस्ट्रक्शन के सर्वे सरवा मेराज सिद्दीकी इनकी जानब से बनाया गया है इफतखार पार्क और इफ्तार कॉलोनी के लिए जो रास्ता हम आपको बता रहे हैं ये जो लोकेशन हमने आपको बताया है ये धार रोड से होता हुआ इफ्तार कॉलोनी और इफ्तार पार्क के लिए स्पेशली ये जो रास्ता बनाया गया है सीमेंट रास्ता ये यहाँ से टर्न होता हुआ ये इफ्तार कॉलोनी और इफ्तार पार्क में इस तरह से जा रहा है ये नजारा हम आपको सिर्फ और सिर्फ पर आज तक पर बता रहे हैं ये नजारा आप देख लीजिए कि किस तरह से यहाँ से शुरू हो रही है इफ्तार पार्क और इफ्तिखार कॉलोनी की ये प्लॉटिंग रास्ता तो आपने देख लिया है कि किस तरह से यहाँ पर इफ्तार पार्क और इफ्तार कॉलोनी में आने के लिए जो लोकेशन हमने आपको बताया है धार रोड से होता हुआ जो सिमिट रोड स्पेशली बता बनाया गया है स्काई लाइन कंस्ट्रक्शन की जानब से ये इफ्तार कॉलोनी और इफ्तार पार्क की एनए लेआउट की पूरी प्लाटिंग है और एनए लेआउट की पूरी प्लाटिंग आप ये देख लीजिए कि यहाँ पर लाइट की सुविधा किस तरह से अवेलेबल करा कर दी गई है और लाइट की सुविधा के अलावा यहाँ पर हर प्लॉट के सामने दो झाड़ लगाए गए हैं ये झाड़ भी देख लीजिए पंद्रह से बीस फीट ऊंचे ये झाड़ है और हर प्लॉट के सामने झाड़ है हर प्लॉट के सामने नल का कनेक्शन है हर प्लॉट के सामने नाली बनी हुई है सीमेंट और कॉन्क्रीट में जो नाली बनी हुई है ये नाली भी स्पेशली इस प्लॉटिंग के लिए ही बनी हुई है अब ये देख लीजिए कि किस तरह से यहाँ पर रास्ते का काम किया गया है और इस रास्ते के काम को अच्छी तरह से डेवलप किया गया अच्छी तरह से इस रास्ते को सीमेंट रोड को बनाया गया है इफ्तार पार्क में जो सर्विस दी जा रही है गट्टू के रास्ते का काम शुरू है गट्टू बिठाना चालू है जिस तरह से यहाँ पर सीमेंट रोड बनाया जा रहा है सीमेंट रोड के अलावा यहाँ पर दोनों साइड से जो गट्टू बिठाए जा रहे हैं ये गट्टू का पूरी तरह से काम शुरू है और यहाँ इस तरह से एंजॉय करते हुए लोग जाते हुए भी नजर आ रहे हैं आपको इस सीमेंट रोड से यहाँ पर 115 प्लॉट में से इकहत्तर ऐसे प्लॉट है जिनकी कीमत तेरह लाख पचास हजार रुपये एक प्लॉट की कीमत बताई जा रही है बाईस बाई चालीस के प्लाट्स है और बाईस बाई चालीस के बाद में यहाँ पर हर प्लॉट के सामने दो झाड़ हर प्लॉट के सामने नल का कनेक्शन और हर प्लॉट के सामने से सीमेंट और कॉन्क्रीट की एक नाली मजबूत नाली दी गई है ये गट्टू का काम आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर गट्टू का काम दोनों साइड से शुरू किया गया है इस तरह से हर प्लॉट के सामने रास्ते के बाजू के साइड से पूरी तरह से गट्टू भी बिठाए जा रहे हैं इफ्तार पार्क और इफ्तार कॉलोनी में जो सर्विस दी जा रही है स्पेशली इस प्लॉटिंग के लिए स्पेशल डीपी लाई गई है सेंक्शन कराकर यह डीपी और इसके अलावा यहाँ पर यह बस्ती के साइड में बस्ती यहाँ पर अवेलेबल है पहले से ही बस्ती यहाँ पर मौजूद है और इस बस्ती के खत्म होते ही यहाँ पर इफ्तार पार्क और इफ्तार कॉलोनी यहाँ पर मेराज सिद्देशी साहब इनकी जानब से सर्विस दी जा रही है कि इनके प्लॉटिंग में एक स्वतंत्र डीपी भी अवेलेबल है लाइट के कनेक्शन अवेलेबल है झाड़ हर प्लॉट के सामने अवेलेबल है उसी के साथ में सीमेंट और कंक्रीट की नालियां अवेलेबल है हर झाड़ को महफूज रखा गया है और हर झाड़ को पानी भी दिया जा रहा है हर प्लॉट पर यहाँ पर नल का कनेक्शन भी अवेलेबल है इस तरह की सर्विस यहाँ पर दी जा रही है मिर्जा मेस परभि अगर आप परभणी शहर में रहते हैं और घर के खाने का लुफ्त लेना है तो संपर्क जरूर करें मिर्जा में परि घर पहुँच सेवा खाने के टिफिन के लिए जरूर संपर्क करें। मोबाइल क्रमांक को एट एट थ्री जीरो टू सिक्स सिक्स नाइन फोर सेवन समीर टेंट हाउस कुदरती कॉर्नर कादराबाद प्लॉट पर बनी हमारे पास तरह के प्रोग्राम के लिए सामान किराए पर मिलेगा शादी एंगेजमेंट चिल्ला जैसे सभी प्रोग्राम के लिए संपर्क करें सैयद मुज्जमिल मोबाइल क्रमांक नौ सात छः छः आठ तीन एक दो महबूब पार्क फंक्शन हॉल मनसब नगर जाम परवा गेट दरगाह रोड परभणी शादी हो या एंगेजमेंट चिल्ला हो या जुमागी मीटिंग हो या फिर कुछ और परभणी में तो भैया सिर्फ एक ही नाम महबूब पार्क फंक्शन हॉल मनसब नगर जाम परवा गेट दरगाह रोड परभणी बुकिंग शुरू है मोबाइल नंबर 9960569383 8421903333 इसके साथ ही 98228 टू नाइन मेहबूब अंसारी याद रहे आप हर तरह के प्रोग्राम हमारे फंक्शन हॉल में मनाएं आज ही अपने प्रोग्राम की बुकिंग करें क्वालिटी की तलाश यहाँ खत्म शनिवार बाज़ार के पास नानल पेट कॉर्नर पर भड़ी लेडीज पर्स स्कूल बैग ओरिजिनल लेदर बेल्ट कमर बेल्ट वॉलेट बॉडी स्प्रे परफ्यूम और भी बहुत कुछ एक बार जरूर आए किंग ऑफ बेल्ट शनिवार बाजार नानलपेट पेट कॉर्नर पर बनी एस बी एस इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस मासूम कॉलोनी दरगाह रोड पर बनी अगर आप घर बैठे इंग्लिश में बात करना सीखना है तो आज ही कांटेक्ट करें एस बी एस इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस मोबाइल नंबर नाइन एट टू थ्री सेवन नाइन सेवन एट टू एट